गाइस टेंट अपना लग चुका है, अभी आग जलाते हैं। खाएगा तो सोलो जाएगा। इमरान भाई ने पराठा भी खा लिया। सुन साहिल भाई, इमरान भाई ने वो तेरा वाला पराठा खा लिया, ऐसे ही सूखा ही खा लिया। इसको हम काटेंगे, बीच में से दो करेंगे, ठीक है भाई। ओ गाइस फंस गए। तो नीचे फेंकेंगे और वहां पर काटेंगे, देखते हैं कहां तक पहुंचता है। अरे ये तो फंस गए। कट गया, चलता रहेगा। ये साहिल भाई सब एंजॉय कर रहे हैं बाहर बैठ के। भाई बड़ा मजा आ रहा है। टेंट को भी लाइट लगाई है और इस साइड देखते हैं, हम नज़र मारते हैं थोड़ी, इधर से देख लेते हैं भाई। चारों तरफ से नज़र मारनी ज़रूरी है, उसके बाद होते बाकी। साहिल भाई और दूसरे भाई लगे हुए हैं। चाय बन रही है भाई, चाय कब तक तैयार होगी? बस अभी थोड़ा टाइम लगेगा। आए हाय भाई, दिल खुश कर दिया आपने। अरे भाई ये वो सामने क्या चमक रहा है साहिल भाई? कुछ नहीं है, मतलब और लग रहा है यार थोड़ी एक आंख जैसी चमक रही ना, वो देख। जाएं आगे क्या नहीं जाए? हाँ वो यार हिल तो रहा है भाई। डर की बात नहीं है, डरते तो किसी से नहीं, फिर भी अंदर से अपना सामान उठाओ, देखते हैं जाकर, ठीक है? आगे जाकर देख लेते हैं भाई, चल कर देखते हैं यार ये क्या चीज़ है, देख कर। चलो चलो इधर से आ जाओ, इधर से आ जाओ भाई। अरे मेरे को चप्पल भी नहीं है यार। भाई आपने लगाई है? नहीं चलो ऐसे ही चलते हैं, देख लेते हैं पहले है क्या। अरे भाई इतनी आंखें चमक रही, अरे ये तो भेड़े हैं यार किसी की, है ना? हाँ हाँ, वो मैं सोचा पता नहीं क्या चीज़ है यार, मैं तो डर गया था। तो कोई बात नहीं, चलते हैं। डरने की बात नहीं, उतना भी नहीं डरे थे, आदत है अभी रहने की, हमें कोई मसला नहीं है इतना। अपना बाकी टेंट अपना लगा हुआ है, इसको भी चारों तरफ से लाइट लगाई, इसी चीज़ के लिए हमने लाइट लगाई, क्योंकि जंगल में
बहुत घना जंगल है, आपने तो देखा ही। और उसके बाद अपनी आग रात भर जलती रहेगी, ये भी जलता रहेगा। ये अभी अपनी चाय रेडी हो रही है। तो गाइस लाइक और कमेंट बहुत कम आ रहा है आजकल। लाइक और कमेंट किया करें जो भी वीडियो को देखता है, और ख़ास करके कमेंट करके बताया करें कि आपको हमारे व्लॉग कैसे लगते हैं। आप अगर आपकी नज़रों में कोई जगह अच्छी सी है कैंपिंग के लिए जिसको हम एक्सप्लोर करें, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और ये जगह आपको कैसी लगी ये चीज़ भी हमें बताया करें कमेंट में। बाकी चाय में दूध डाल दो भाई। अभी नहीं रुकी। हाँ बन गई, बहुत टाइम हुआ। हेलो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता है सुबह हो गए और हम हार गया। गाइस तो कैंपिंग हमारी ख़त्म हो चुकी है, सामान अपना सारा फोल्ड हो चुका है, निकलने की तैयारी है इस जगह से। ये हम आए थे अनंतनाग, वैरीनाग में एक जगह है यहाँ पर, बोलते हैं क्या बोलते हैं ब्रो, सरबल में कैंपिंग करने के लिए। बहुत ही मज़ा आया, बहुत ही खूबसूरत जगह थी और बहुत ज़्यादा एंजॉय किया हम सब ने, आपने भी किया होगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, निकलें फिर हम, हाँ ठीक है छोटी, कर मजे ना, आगे मिलते हैं। हाँ चलो करो भाई, सबको इधर भाई 3 दिन के बाद आएंगे हम। 3 दिन के बाद आपके लिए बहुत सारी चीजें लाएंगे, ठीक है? खाने के लिए बहुत गाइस ये हम इस जगह के बेस पे पहुंच गए हैं और इमराज भाई आगे। ओ भाई